लेटेस्ट न्यूज के लिए सब्सक्राइब करें और न्यूज अपडेट के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। हम इस पे बात करें कि कोरोना का टेस्ट कब कराना है। जिस किसी को भी सर्दी, खांसी, बुखार, सिर में दर्द, बदन में दर्द, या बोलते हैं ना मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, या स्वाद नहीं आ रहा है, खुशबू नहीं आ रही है, या लूज मोशन हो रहा है, ऐसे कोई भी व्यक्ति जिनको ये इनमें से किसी भी प्रकार की समस्या हो तो वो कोरोना का जांच जरूर कराएं। साथ ही साथ जिनको किसी तरह की अन्य बीमारी है, जैसे शुगर है, ब्लड प्रेशर है, या किडनी की बीमारी है, लीवर की बीमारी है, या अन्य कोई भी कैंसर वगैरह, तो ऐसे व्यक्ति भी अपनी जांच जरूर करा लें। साथ ही साथ गर्भवती माताएं भी अपनी जांच जरूर करा लें। इन लोगों में कोरोना वायरस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। साथ ही साथ यदि इन्फेक्शन हो गया तो इनको इन्फेक्शन जल्दी से फैलता भी है। हॉस्पिटल जहाँ तक आने की बात है, तो किसी को भी अगर सांस लेने में जरा भी तकलीफ होती है तो वो तुरंत हॉस्पिटल आ जाएं। अगर सही समय पे हॉस्पिटल आ जाएंगे तो आपकी जान बचाने में हमें बहुत मदद मिलेगी। Like, share and comment. Clipper 28